साहेब बंदगी। आज हम वरुण मुद्रा के बारे में जानेंगे। सबसे छोटी उंगली यानी कनिष्ठिका के अग्रभाग से अंगूठा के अग्रभाग को मिलाने से वरुण मुद्रा बनती है। स्थिर आसन में बैठकर यह मुद्रा का निरंतर अभ्यास करने से शरीर में जल तत्व की कमी दूर होती है। यह मुद्रा का उपयोग आवश्यकता अनुसार ही करना चाहिए। यह मुद्रा करने के फायदे: सूखी खांसी, त्वचा का रूखापन, डिहाइड्रेशन की समस्या होने से स्किन में इन्फेक्शन जैसे कि खुजली, खील, मुहासे दूर कर त्वचा में निखार लाता है। चेहरा इतना चमकता है कि देखते ही रहे। इसके निरंतर अभ्यास से विकृत खून शुद्ध होता है यानी खून की शुद्धि होती है। इसके अलावा मांसपेशियों का दर्द मिटाकर आँखों का सूखापन दूर करती है। बुध ग्रह संबंधी जितने भी रोग हैं वह रोग इस मुद्रा से ठीक होते हैं एवं बुध ग्रह के दोष को भी दूर करने के लिए यह मुद्रा आवश्यक है। इस मुद्रा करने के कुछ सावधानियां हैं जिससे कि शरीर में कफा अधिक हो वह वरुण मुद्रा का अभ्यास नहीं करे। हमारी ऐसी ही नित नवी जानकारी प्राप्त करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। साहेब बंदगी।